वीडियो शुरू होने से पहले बताना चाहूँगा, आप अपने ईयरफोन पे लिखे एल को अपने लेफ़्ट साइड में और आर को अपने राइट साइड में लगा लीजिए। यश को अपनी पुरानी किताबों में ही रखी एक किताब मिली, जिसे यश ने उठाया तो उसमें से एक पन्ना नीचे ज़मीन पर गिरा। यश ने उस पन्ने को खोलकर देखा तो उसमें लिखा था, कहते हैं रात के 2:30 से 3 बजे का वक्त उनका होता है जो इस दुनिया के होकर भी इस दुनिया के नहीं होते। अगर आप अकेले किसी कमरे में एक शीशे के आगे हाथ रखकर खड़े हों और बोलना शुरू करें, आई एक्सेप्ट यू, उस पन्ने पर लिखी अधूरी बात को यश ने नज़रअंदाज किया और अपना अलार्म सेट करके सो गया कि देर रात यश की नींद उसके दरवाजे के बाहर से आती किसी के लड़ने की आवाज़ों से टूटी। तो यश ने उठकर दरवाज़ा खोला और पाया बाहर पूरे कॉरिडोर में दूर से दूर तक कोई नहीं था। और यश वापस अपने कमरे में घुसा कि उसकी नज़र घड़ी पर पड़ी तो देखा इस वक्त रात के 2:30 बजे हुए थे। तो यश के दिमाग में उस पन्ने पर लिखी वो बात याद आ गई और यश ने अपने शीशे के सामने अपना दाहिना हाथ रखकर बोलना शुरू किया, आई एक्सेप्ट यू, आई एक्सेप्ट यू, आई एक्सेप्ट यू, आई एक्सेप्ट, आई एक्सेप्ट यू, आई एक्सेप्ट यू। और जब काफ़ी देर तक कुछ भी महसूस नहीं हुआ तो यश खुद पर हंसने लगा और हंसते हंसते ही उसने अपने शरीर में एक अजीब सी ठंड महसूस की जो उसकी हड्डियों तक पहुंच रही थी। और दूसरे ही पल आईने के टूटने के साथ साथ एक आवाज और सुनाई दी, I also accept you. कॉलेज की सारी भीड़ यश के दरवाजे के बाहर जमा हो चुकी थी और जब काफ़ी देर तक यश ने दरवाज़ा नहीं खोला तो हॉस्टल के अथॉरिटीज़ ने यश के कमरे का दरवाज़ा तोड़ने की इजाज़त दे दी। सिक्योरिटी गार्ड ने दरवाज़ा तोड़कर अंदर कमरे में घुसा तो देखा पूरे कमरे में हर तरफ लिखा था, आई एक्सेप्ट यू। और उस पर हैरान कर देने वाली बात यह थी, ये कमरे की सीलिंग पर भी लिखा था। सिक्योरिटी गार्ड इधर उधर देख ही रहा था कि उसकी नज़र कोने में बैठे यश पर पड़ी। एक कोने में यश सिमट कर बैठा हुआ था और डरता कांपता हुआ एक कांच के टुकड़े से खुद को जगह जगह से काट रहा था और साथ ही बोल रहा था, शी एक्सेप्टेड मी, वाई शी एक्सेप्टेड मी, शी एक्सेप्टेड मी, शी एक्सेप्टेड मी, शी एक्सेप्टेड। और गार्ड की तरफ देखकर जोर से चिल्लाता हुआ बोला, She accepted me. और बेहोश हो गया। आँख खुली तो देखा इस वक्त वो एक हॉस्पिटल के बेड पर था और उसके बराबर वाले बेड पर उसका दोस्त सुमित लेटा हुआ था जो ड्रग ओवरडोज की वजह से एडमिट हुआ था। और जब यश उठकर वॉशरूम में फ्रेश होने गया तो सामने लगे आईने पर उसकी नज़र पड़ी और उसके हाथ पैरों में अजीब सी बेचैनी होने लगी और उसने उस आईने के करीब जाकर अपना दाहिना हाथ उस पर रखा और बोलना शुरू किया, आई एक्सेप्ट यू, आई एक्सेप्ट यू, आई एक्सेप्ट यू, आई एक्सेप्ट, आई एक्सेप्ट यू, आई एक्सेप्ट यू। और एक बार फिर से I also accept you. सुमित अपने बेड पर सुकून से सोया हुआ था कि उसकी नींद एक आवाज़ से खुली। आवाज़ दीवार पर किसी चीज़ से लकीर खींचने की थी और आँख खोल कर देखा तो यश के हाथ में एक कांच का टुकड़ा था जिसे वो दीवार पे खचीटता हुआ सुमित की ओर बढ़ रहा था। कि सुमित ने उसे देखते ही पूछा, तू यहाँ क्या कर रहा है, सोना दे, बहुत रात हो गई है। लेकिन इसके जवाब में यश ने हंसते हुए सुमित के पास आकर बोला, वो तो गया, अब तुम दोनों की बारी है। इससे पहले कि सुमित कुछ कह पाता, यश ने एक शीशे के टुकड़े से सुमित का गला रेत दिया। अगले दिन वार्ड बॉय ने सुमित की लाश देखी
तो चीखते हुए पूरे हॉस्पिटल को इकट्ठा कर लिया और जब सीसीटीवी फुटेज देखी तो उसमें साफ साफ दिख रहा था कि सुमित की हत्या यश ने की है। पुलिस हर जगह यश को ढूंढ रही थी और वहीं दूसरी तरफ आज हॉस्टल में अभिनव ने भी अपने कमरे का दरवाज़ा काफ़ी देर से नहीं खोला था और पूरे हॉस्पिटल में एक डर का माहौल बन चुका था और सबके दिमाग में बस एक ही बात चल रही थी, कहीं अभिनव ने भी यश की तरह खुद को नुकसान ना पहुंचाया हो। और जब हॉस्टल की अथॉरिटी ने दरवाज़ा खोलवाया तो हालत इस बार और ख़राब थी। अभिनव ने कमरे के सीलिंग फैन से लटककर आत्महत्या कर ली थी और वहीं दूसरी तरफ एक हाथ आईने पर रख यश खड़ा था। डरते डरते गार्ड ने उसे हटाया तो देखा उसके दिल की धड़कन भी थम चुकी थी और उसके हाथ में था एक लेटर जिस पर लिखा था, मैं यानी यश और मेरे दो दोस्त सुमित और अभिनव, हम तीनों ने मिलकर आज से करीबन 1 साल पहले फर्स्ट ईयर की एक स्टूडेंट मार्था के साथ हर रोज़ रैगिंग की और प्रिंसिपल के प्राइवेट फ़ोटोज़ को पूरे कैंपस में फैलाने के लिए भी हम तीनों ने ही उसे फोर्स किया था, जिसकी वजह से कॉलेज से उसे कुछ दिनों के लिए सस्पेंड कर दिया गया। हमारी रोज़ रोज़ की रैगिंग से मार्था परेशान हो चुकी थी और एक दिन जब कॉलेज में पार्टी थी तो हम तीनों ने मार्था के साथ कुछ ऐसा किया जिसकी वजह से मार्था ने कमरे के सीलिंग फैन से लटककर आत्महत्या कर ली। ठीक उसी तरह जिस तरह अभिनव की मौत हुई और सुमित की मौत भी कुछ इस तरह हुई कि वो अपने आखिरी लम्हों में किसी को कुछ ना कह सका और तड़पते तड़पते मर गया। दरअसल आज से कुछ दिन पहले मेरे हाथ एक काले जादू की किताब लगी थी जिसके एक पन्ने पर उस दुनिया के लोगों से बात करने का तरीका लिखा था जो इस दुनिया के होकर भी इस दुनिया के नहीं होते और शायद गलती से हमारे बीच मार्था वापस आ गई और अब मेरी मौत कैसे होगी ये मुझे नहीं पता। शायद जब तक आपको ये खत मिले मेरी मौत हो चुकी होगी। आई होप गाइज आपको कहानी पसंद आई होगी। आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना क्योंकि एक स्टोरी बनाने में गाइज बहुत मेहनत लगती है। प्लीज़ लाइक कर देना। स्टे ट्यून। इफ़ यू डू नॉट यू गोना बी लूज आउट।